दोस्तों आज हमारे पास है IAS 250 2008। इसमें मसला क्या है कि गाड़ी ना क्रैंक हो रहा है, इंजन घूम रहा है और ना गाड़ी स्टार्ट हो रहा है। तो अब इसको चेक करेंगे कि इसमें क्या मसला है। तो सबसे पहले हमने इग्निशन स्विच को ऑन किया, कैमरा दिख रहा कुछ भी दिख रहा लेकिन चेक इंजन लाइट नहीं आ रहा है और गाड़ी क्रैंक भी नहीं हो रहा है और चेक इंजन लाइट भी नहीं आ रहा है। तो अब इसको चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप कि इसमें क्या मसला है। इसमें चेक इंजन लाइट नहीं आ रहा है। अभी सबसे पहले हम ECM के अंदर से कनेक्टर को एक एक निकालेंगे। सबसे पहले E3 कनेक्टर को निकालते हैं। इसमें ये पूरे कनेक्टर है। E3 कनेक्टर ये है, ये E3 कनेक्टर है। इसको निकालते हैं, इसको डिस्कनेक्ट करते हैं और गाड़ी के अंदर चेक करते हैं कि इंजन लाइट आया कि नहीं आया। तो दोस्तों जैसा ही मैंने E3 कनेक्टर ECM का रिमूव किया, चेक इंजन लाइट आ गई। तो अभी चलते हैं लैपटॉप की तरफ और इसको चेक करते हैं कि इस वायर के साथ क्या क्या कनेक्टेड है, कौन कौन से सेंसर कनेक्टेड है। इसका 5 वोल्ट रेफरेंस शॉर्ट है। जब 5 वोल्ट रेफरेंस शॉर्ट होता है, क्यों एक वायर होता है 5 वोल्ट का। जैसे ही मैंने कनेक्टर लगाया इंजन लाइट गायब हो गया। तो 5 वोल्ट रेफरेंस तो ये है ECM का डायग्राम। E3 कनेक्टर है। इसमें जो पिन 7 है, ये 5 नंबर, ये 5 वोल्ट रेफरेंस का वोल्टेज का है जो पूरे सेंसर को ऑन रखता है। तभी चलते हैं डायग्राम। तो इसमें 8 पेजेस है ये डायग्राम में। इसमें हमको ढूंढना पड़ेगा E3 कनेक्टर पिन 7। इसका ज़्यादातर फ्यूल प्रेशर सेंसर शॉर्ट होता है। तो E3 कनेक्टर यहाँ पे नहीं मिला। ये E6 है, वो शायद सेंटर में रह गया। तो इसका सिंपल सादा सा टेस्टिंग है। अगर IS 250 या IS 300 2006 से 2010-11 तक इंजन लाइट नहीं आ रहा है, तो आपने सबसे पहले E3 कनेक्टर को डिसकनेक्ट करना है। तो ये बीच में से मिला एक कनेक्टर, लेकिन मेरे को लगता है ये भी नहीं है, ये E4 है। तो ये E3 कनेक्टर मिला दोस्तों। इसमें जो पिन 7 है वो 5 वोल्ट रेफरेंस का है। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, ये मेरे को पहले से इसका तजुर्बा है, तो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। 7 नंबर पिन है। तो ये 7 नंबर पिन जाता है फ्यूल प्रेशर सेंसर में। फ्यूल प्रेशर सेंसर में जाता है
कैम सेंसर में जाता है। कैम सेंसर में बैंक 1 बैंक 2 में जाता है, और उसके बाद टाइमिंग का जो सेंसर है उसमें भी ये 5 वोल्ट रेफरेंस जाता है। टाइमिंग कंट्रोल सेंसर में उसमें भी जाता है। तो ये वायरिंग जो है ये ऑन डिमांड है, ऑफलाइन है। ये किसी भी स्कैनर के हिसाब से आपको मिल सकता है। 2015 तक है। इसमें वायरिंग डायग्राम है। तो ये जितने भी सेंसर है इस सब के साथ ये कनेक्ट हुआ है। तो जब ये शॉर्ट होगा तो कोई भी सेंसर काम नहीं करेगा, ना सिक्योरिटी काम करेगा, ना स्टार्टर का फंक्शन काम करेगा। तो ये पूरा इमोबिलाइजर सिस्टम है। तो ये फ्यूल प्रेशर सेंसर है। इसका जो सेंटर पिन है ये 5 वोल्ट का है। ये शॉर्ट है। तो अभी हम इसका लोकेशन भी बताते हैं कि इसका लोकेशन कहाँ पे है। तो इंटेक को हमने खोल दिया है। ये इंटेक के नीचे आता है। तो मैं आप लोगों के साथ थोड़ा क्लियर नज़र नहीं आते। 3 पिन का कनेक्टर है उसका, फ्यूल प्रेशर सेंसर का। यहाँ पे नीचे इसका लोकेशन है। ये इसका लोकेशन है और यहाँ पे इसका कनेक्टर है। तब हम इसको चेंज करेंगे। जैसे ही चेंज किया फ्यूल लाइन चालू हो गया और चेक इंजन लाइट भी ऑन हो गया। तो इस सेंसर में फॉल्ट था। वीडियो देखने का शुक्रिया। अब ये 7 नंबर वायर को काट भी सकते हैं। कट करके दोबारा ज्वाइन करेंगे। अगर आपको इंटेक नहीं खोल सकते हैं या साइड से आप कनेक्टर नहीं निकाल सकते हैं, तो ये 7 नंबर पिन आप ये 7 नंबर पिन इस यू के अंदर, ये जो E3 कनेक्टर इसमें 7 नंबर पिन है। तो 7 नंबर पिन ये वाला आता है, लास्ट वाला। ये लास्ट वाला जो है ये 7 नंबर आता है। ये ब्लू है कि ग्रीन है, यही है। तो इसको आप कट करेंगे तो फिर भी आपको आइडिया होएगा। ये 5 वोल्ट का वायर है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।